और ये बेशरम आदमी अभी तक सो रहा है, घर का काम कौन करेगा? अरे बेबी तुमको क्या हुआ? बेबी यहाँ पे बहुत दर्द हो रहा है, जल्दी से डॉक्टर करोड़ा को फोन करो। हेलो डॉक्टर साहब, आप जल्दी से घर आ जाओ। क्या हुआ? डॉक्टर साहब जल्दी इनको देखो ना, पता नहीं क्या हो गया। यहाँ पे दुख रहा है। देखिए इनके दिल में छेद है, ये 11 दिनों के मेहमान नहीं है, इनका ऑपरेशन करना पड़ेगा। क्या? हाँ, और इनका ऑपरेशन यहाँ पर नहीं दिल्ली में होगा। आप 25,000 रूपए लेके आ जाओ, मुझे इनको अभी लेके निकलना पड़ेगा। ठीक है, मैं लेके आती हूँ पैसे। ये लो डॉक्टर साहब पैसे, और इनको जल्दी से ले जाओ। ठीक है, चलो जल्दी उठ, तेरे पास टाइम बहुत कम बचा है। जल्दी चलो डॉक्टर। अपना ध्यान रखना तुम। ठीक है बेबी। चल रहा, ओवर एक्टिंग मत करे। अगर दारू की बाटल और गोवा जाने के लिए 25,000 भी दे रही तेरी बीवी ने अब तो। चलो